पूरा सुनना, अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, सच बता रहा हूँ। रास्ते में केला दिखा, मोंटी चिल्लाया, पापा पापा केला खाना है। सरदार जी बोले, हमारे पंजाब में तो बड़े बड़े केले मिलते हैं, यह तो केली है केली। थोड़ी दूर आगे जाने पर मोंटी को समोसा दिखा। मोंटी चिल्लाया, पापा पापा समोसा खाना है। सरदार जी बोले, हमारे पंजाब में तो बड़े बड़े समोसे मिलते हैं, ये तो समोसी है समोसी। ऐसे ही करते करते वो मोंटी को लेकर वापस घर आ गए और उसे कुछ भी नहीं खिलाया। अब मोंटी का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया था। घर आने के बाद माँ ने मोंटी से पूछा, पापा के साथ घूमने में मजा आया? इसके बाद मोंटी ने जो कहा उसे सुनकर तो आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे, लेकिन उसे सुनने से पहले कल आपको कोई बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी। अगर आपने 3 सेकंड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया 3, 2, 1, go! तो मोंटी माँ से बोला, हमारे पंजाब में तो बड़े बड़े पापा मिलते हैं, यह तो पापी है पापी।